अजय सुनते हो? क्या? और जो आपकी साली ना बहुत बिगड़ गई है। अब क्या हो गया बे? उसके कमरे में देर रात कोई लड़का आता है और गंदी गंदी आवाजें आती हैं। एक बात बताओ। क्या? जब हम लोग सोते हैं हम्म, तो हम लोग अंदर से ताला मार के सोते हैं। तो हाँ। तू कैसे कह सकती है कि कोई लड़का बाहर से अंदर आ सकता है साली के कमरे में? तो फिर आवाज कहाँ से आती है? फिर 2-3 घंटे बाद आवाज शांत हो जाती है। कोई आज तो जरूर आता होगा। हमारे घर में कौन लड़का होगा जो आएगा यार, ये बताओ। हाँ, अपने घर में लड़का भी नहीं। मर्द है, बात अलग है। मर्द है तो मर्द तो जाएगा ही। किसने बोला मैं नहीं जा सकता? मतलब आप जाते हो? मैं यार लड़के के चक्कर में या मेरा पति ही साली के पास जाता है? क्या करे, चीजें उसकी पे इतनी मस्त मस्त है। 有人 छीनने जाता हूँ उससे।